तो गाइस ये है अगारो का रीगल मॉडल। ये हैंड हेल्ड वैक्यूम क्लीनर है। ये हमने मंगाया है स्पेशली। अनबॉक्सिंग कर रहे हैं इसकी। इसमें 1 ईयर की वारंटी आती है। मल्टीपर्पज़ ब्रश, ये नोज़ल आती है, कनेक्टर टूल आता है। ये एज इट इज़ पैकेजिंग आती है ऐसी ही। ऐसा नहीं है कि एक्सटर्नल कोई और पैकेजिंग है और फिर ये अंदर आ रहा है। दिस इज़ दी एक्चुअल पैकेजिंग जो ओरिजिनली आ रही है। हमने इसे ऑर्डर किया है जेप्टो से। अभी ये जेप्टो पे भी मिलने लग गया है बहुत इजीली। आपको 10 मिनट्स 15 मिनट्स में घर पे मिल जाता है। इन द बॉक्स देखो इसमें क्या क्या है लिखा हुआ है यहाँ पे। और ये स्पेशली क्लैरिफाई करने की ज़रूरत है कि ये सिर्फ ड्राई यूज़ के लिए है, वेट यूज़ के लिए नहीं है। और इस तरफ से अगर देखें तो देखो यहाँ पे इसके बारे में मॉडल नंबर और सारी डिटेल्स लिखी हुई है। वारंटी रजिस्ट्रेशन के लिए स्कैनर दिया हुआ है। बहुत ही अच्छा और हैवी वेट है इसका। इसका 5 मीटर्स का लॉन्ग कॉर्ड वायर है। 6.5 kPa का पावर सेक्शन है। लाइट वेट है और पोर्टेबल है। ठीक है, तो कुछ इस तरह से इसकी पैकेजिंग है। अभी हम इसको अनबॉक्सिंग करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग गाइस। तो देखिए खोलते ही इसमें सबसे पहले इसका एक कनेक्टर सक्शन पाइप है। ठीक है, इसको मैं साइड में रख देता हूँ। इसके बाद ये है जो कि नोज़ल है, जो कि बहुत ही छोटा सा इसका ओपनर है। जो कोने कोने में धूल जम जाती है घर में, विंडोज़ में, घर में, सोफ़े के कोने में, उन सब में इसको क्लीन करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये देखिए ये है कनेक्टर। जो हेड होता है अपना वैक्यूम क्लीनर मेन मशीन का, उसमें इसको लगा के फिर आगे सारी चीज़ें कनेक्ट कर सकते हो। डायरेक्टली कनेक्ट नहीं होता है, इसके थ्रू होता है। तो ये सबसे पहले आपका कनेक्टर कनेक्ट किया जाता है, उसके बाद आप बाकी चीज़ें कनेक्ट कर सकते हो आगे की। ठीक है, ये है आपकी ब्रश। तो आप कोई भी कारपेट है, बेड है, सोफ़ा है, उसमें कुछ आप कर रहे हो जहाँ पे हल्का सा आपको ब्रशिंग भी करनी है ताकि सारी गंदगी निकल जाए, तो उसके लिए ये यूज़ किया जाता है। ठीक है, अब इसके बाद इसमें मुझे और कुछ नहीं दिख रहा है। एक ये निकला है, वारंटी कार्ड है ये। और इसमें साथ में यहाँ यूज़र मैनुअल है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। ठीक है, अब हम बाहर निकालते हैं हमारी मशीन को। इन्होंने अच्छे से इसको रैप करके भेजा है ताकि गंदी ना हो। और इसके बाद देख रहे हैं तो अब पूरा बॉक्स खाली है और इसमें और कुछ भी नहीं। इसको निकाल लेंगे। ये देखिए, अगर आप देखें तो ये इसका क्लिप है जिससे ये इसका हेड है। सबसे पहले तो ये जो स्पेस है यहाँ पे कचरा जमा होता है। ये जो है ये कवर है, इसको हम खोल के धो सकते हैं, कचरा यहाँ से आगे ना जाए इसके लिए कवर होता है। ये इसका क्लिप है, इससे ये ओपन हो जाता है, प्लास्टिक का पार्ट है। और ये जो है ये आपका स्विच है ऑन ऑफ का। इसमें कंपनी रिकमेंडेशन है 15-20 मिनट से ज़्यादा इसको ना चलाएं। उसके बाद आधे घंटे या 15 मिनट, जब तक ये थोड़ा ठंडा नॉर्मल ना हो जाए तब तक के लिए इसको छोड़ दें। तो ये रिकमेंडेशन है जो फॉलो करने के लिए बोला गया है। ये देखिए हमने इसको खोला है। ये खोलने के बाद ये इसमें देखिए इस तरीके से है। ये चाहिए तो ये ऐसे आराम से निकल जाता है और ये बहुत ही आराम से
लग भी जाता है। इसको बहुत इजीली क्लिप कर सकते हैं। ये वापस से लग गया। तो गाइस देखिए, इसको हमने प्लग इन कर लिया है और इसको जस्ट मैं जैसे ही चलाऊंगा, आप देखना इसकी जो पावर है ये एकदम से मूव होता है। इतनी इतनी ख़तरनाक पावर है इसकी कि ये सीधे तरीके से होल्ड नहीं रह पाता। हल्का सा एकदम से इस डायरेक्शन में ऐसा हल्का सा घूमेगा ही घूमेगा, क्योंकि ये 800 वाट का है। बहुत ही ख़तरनाक पावर है इसकी। तो अनबिलीवेबल पावर है डेफिनेटली। तो गाइस देखिए, हमने अब इसमें कनेक्टर लगा के ये नोज़ल लगाया है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए, ये गंदे गंदे पार्टिकल्स से कचरा जमा हुआ है, जाले जमे हुए हैं, ये सब क्लीन करेंगे इससे। तो इसकी एक बिफ़ोर और आफ्टर इमेज लेंगे। अगर ये इस एंगल से दिख पा रहा है, देखिए ये देखिए गाइस, वैसे एक अंदर कचरा इकट्ठा हो गया। अभी तो हमने शुरुआत की, इसमें बहुत सारा कचरा है।